बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दिर समरबाग से आया हूँ। हमारा कमर का मोहरों का मसला है। वो तकरीबन चार साल से हो गया। अभी तक बहुत इलाज किया, अभी तक फ़ायदा नहीं किया। इधर आया हूँ तकरीबन 2 दिन हो गया। वो 100% में 80% ठीक हो गया। लोगों को आप क्या कहते हैं, कैसा काम है? और लोग का ऐसा बताएगा ऑपरेशन गोली मत करो, इधर आओ, बस इलाज करो, इलाज अच्छा है।